नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अवनीत सिंह और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल एविसिम फिटनेस में। गाइज, आज मैं आपके लिए टेस्ट वीडियो लाया हूं डायमेटेस के एलीट एक्सटी की। गाइज, एक ब्लेंडेड प्रोटीन है जिसमें आपको 21 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा पर सर्विंग। 4.5 ग्राम इसमें ब्रांच चेन अमीनो एसिड्स हैं और 2.2 ग्राम आपको लूसीन मिलेगा जो आपके प्रोटीन के सिंथेसिस को इंक्रीज करता है। गाइज, आपके सामने 4 LBS का टब अवेलेबल है रिच चॉकलेट का। इसके अलावा इसमें काफ़ी फ्लेवर्स आते हैं जैसे चॉकलेट फज, कुकीज़ एंड क्रीम, स्ट्रॉबेरी, वनीला, काफ़ी इस तरह के फ्लेवर्स अवेलेबल हैं। गाइस, इस प्रोडक्ट का रिव्यू मैं ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर डाल चुका हूं, वो आप चेकआउट कर सकते हैं अगर आप डिटेल रिव्यू देखना चाहते हैं तो। गाइस, डायमेटाइज आप सबको पता है यूएसए का ब्रांड है। गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड है यूएसए में और इंडिया में भी। गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। इसका प्रोडक्ट ISO 100 बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया में भी। तो चलिए गाइस, हम इसका टेस्ट करते हैं। तो गाइस, आप प्रोटीन का टेक्सचर देख सकते हैं। एक ब्लेंडेड प्रोटीन है जिसमें आपको माइसिलर कैसीन भी मिल जाएगा, जिसमें आपको 8 आवर्स तक अमीनो एसिड डिलीवरी प्रोवाइड करता है। ये प्रोडक्ट आप एज अ मील रिप्लेसमेंट भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी थिक मटेरियल है प्रोडक्ट का। तो एंड गाइस, मैंने एक शेकर में 200 ml वाटर ले लिया है। चलिए हम इसको मिक्स करते हैं, देखते हैं इसकी मिक्सेबिलिटी और किस प्रकार इसकी थिकनेस है और कैसा टेस्ट है। सो गाइस, ये जो प्रोडक्ट है मैंने वाटर में मिक्स कर दिया है। चलिए इसका शेक बनाते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार इसका ये थिकनेस है प्रोडक्ट की। सो गाइस, आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कुछ इस प्रकार लग रही है। मैं आपको इसको गिलास में डाल के भी दिखा देता हूँ कि ये किस प्रकार दिख रहा है। तो गाइस, आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस रिच चॉकलेट फ्लेवर है। काफ़ी बढ़िया जो है ये प्रोडक्ट है। चलिए मैं इसका एक सिप लेके देखता हूँ, आपको बताता हूँ किस प्रकार इसका टेस्ट है। गाइस, इसका टेस्ट मैं आपको बता दूं लाजवाब टेस्ट है। गाइस, इसका इसमें थोड़ा शुगर का कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा है तो वो और ज़्यादा जो है प्रोटीन को टेस्टी बना देता है। फैट और कार्ब्स थोड़े से ज़्यादा होते हैं ब्लेंडेड प्रोटीन में। तो गाइस, बहुत ही टेस्टी प्रोटीन है। ऐसे लगता है जैसे मिल्क का शेक पी रहे हो, जबकि मैंने पानी में इसको मिक्स किया है। काफ़ी बढ़िया गाइस टेस्ट है इसका। गाइज, ये जो प्रोडक्ट है डायमेटाइज का एलीट एक्सटी 4 LBS का टब अवेलेबल है गाइज एविसिम फिटनेस पे 4600 रुपीज़ का। गाइज, अगर आप ये प्रोडक्ट परचेज करना चाहते हैं तो एविसिम फिटनेस को कांटेक्ट कर सकते हैं। गाइज, ये प्रोडक्ट एक मील रिप्लेसमेंट है। एज अ मील रिप्लेसमेंट या फिर बिटवीन मेजर मील्स आप यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया आपको जो है मसल ग्रोथ एंड रिकवरी में ये हेल्प करेगा। सो गाइज, इस टेस्ट वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी ये टेस्ट वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरह के वीडियोस, सप्लीमेंट रिव्यूज़, अनबॉक्सिंग वीडियोस और कंपैरिजन वीडियोस अपने चैनल के माध्यम से आप सबके लिए लाता रहूँगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो गाइज। सी यू नेक्स्ट टाइम।